गीता जी हैं और इनका नी का प्रॉब्लम था, तो नी के प्रॉब्लम के लिए आए थे। और ये आई थिंक सेकंड डे है ना आवाज आपका। तो कल जब आप आए थे तो आपको बताइए, आप खुद बताइए कि कैसा फील कर रहे हैं आपका एक विजिट के बाद में, और क्या चेंजेस लग रहा है। पहले मेरे दर्द भी था। हाँ। मैं थोड़ा चल भी नहीं पाती थी। हाँ। लेटती थी तब भी दर्द होता था, पैर सीधा करती तब दर्द होता था। लेकिन फर्स्ट जो मैंने आपसे ट्रीटमेंट लिया उसके बाद पैर में थोड़ा दर्द भी कम है और मैं चल भी थोड़ा सा आराम से पाती हूँ। तो अभी पहले से लिम्पिंग भी बहुत कम हुई है हाँ आपको जी। है? तो अगर मैं पूछूं एक सबसे कम दर्द है और 10 सबसे ज्यादा दर्द है, तो एक विजिट के बाद में कितना चेंजेस लगा आपको? मेरे को काफी लगा वैसे। कितना? 60%, 70%? हाँ, 50-60 तो है ही। 50-60 मतलब एक विजिट में आपको 50-60। हाँ जी। तो हम एक और आज विजिट कर लेते हैं, हाँ जी। आज एक ट्रीटमेंट देते हैं, फिर आप मुझे बताइए कि कैसा फील कर रहे हैं हाँ आप। जी। ठीक है? हाँ जी। लेट जाइए, टमी पे लेट जाइए उल्टा। पहले आपका हम बैक को एडजस्ट करेंगे। ठीक है? क्यों? क्योंकि आपकी नी पेन की वजह से आपने थोड़ा सा लिफ्ट करना शुरू किया था और उसकी वजह से आपका पेल्विस ऐसे रोटेट होने लग गया था। तो आप जब चलते थे तो वो थोड़ा सा रोटेशन आने लग गया था। पहले मैं इधर से फिर से एक बार एडजस्ट करूंगा ये वाले पोर्शन से, क्योंकि ये देखो आप ये साइड लिटिल हायर देन द दिस साइड। ठीक है? इसकी कंपेयर में ये थोड़ी ऊंची है इधर साइड ना। इसको तो इसको पहले थ्रस्ट देके आगे की तरफ फ्रंट करेंगे। ठीक है? आप साइड टर्न कर लो मेरे साइड में। तो अभी ये पोस्टीरियर इलियम है, इस्चियम है, सॉरी पोस्टीरियर इलियम है। मैं इसको एंटीरियर शिफ्ट कर रहा हूं। एंटीरियर शिफ्ट करने के लिए मैं यहां से होल्ड करूंगा। आपको लंबा सांस लेना है। ब्रीथ इन, आउट। एक और थ्रस्ट दूंगा से नीचे। रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दो बॉडी को। ठीक है? अब L5 पे रिलैक्स छोड़ दीजिए, रिलैक्स छोड़ दीजिए। यस। नाउ L4 रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ो। उधर की तरफ टर्न कर जाओ। मैं इस्चियम ट्यूबरिस्टी से आपको इसको एंटीरियरली से पोस्टीरियर करो। एक और थ्रस्ट, लंबा सांस लो, छोड़ दो। इसको नहीं हटाना है ना। नाउ कमिंग ऑन द L4। ठीक, उल्टा लेट जाइए। बिल्कुल रिलैक्स छोड़ो इसको। लंबा सांस लो, छोड़ो। लंबा सांस लो, छोड़ो। गर्दन बिल्कुल नीचे करो, पुट इट डाउन। ब्रीथ इन, आउट, डाउन, अगेन, ब्रीथ इन, आउट। एक और C7 पे, C7 T1 जंक्शन पे सांस लो लंबा, छोड़ो, सीधा हो जाइए। Now C1 C2 junction, C2 relax, breathe in, out। रिलैक्स, रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल लूप छोड़ो। हाँ अभी ठीक है। हाँ लंबा सांस लो, बस छोड़ो।
5 C6. Relax. Breathe in. Out. पेनफुल है नहीं? अभी भी पेनफुल है? हम फिर कहेंगे सर तो इसलिए लंबा सांस छोड़, लंबा सांस छोड़। एक बार उठ के बैठो। नेक को इधर रोटेट करो, इधर रोटेट करो, इधर कम है ना? ये पेन भी यहाँ पे? हाँ इसी साइड जाता है। लंबा सांस छोड़, रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ो। पेनफुल है? चलिए सीधा लेटिए। ब्रीथ इन आउट, एक बार और ब्रीथ इन आउट, एक बार इस साइड से करो, ब्रीथ इन आउट, एक बार और ब्रीथ इन आउट। ठीक है, मोड़ो घुटने को। आपने क्या करना है, सिर्फ इसको स्ट्रेट करना है और बेंड करना है, बता देना। ठीक है? जब मैं बोलूंगा तब चलो करो, बेंड करो, स्ट्रेट करो, बेंड करो, स्ट्रेट करो, बेंड करो। ठीक है, चलो सेम इधर से भी, ठीक है? स्ट्रेट, बेंड, स्ट्रेट, छोड़ दो, ऊपर से करना है, ठीक है? चलो स्ट्रेट करो, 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 उल्टा लेट जाओ टमी पे, थोड़ा सा नीचे जाओ हल्का सा, बस दैट्स इट। अभी आपने क्या करना, रिलैक्स छोड़ो, हाँ बेंड करो, करो हल्का सा बेंड, छोड़ दो, फिर बेंड करो, सीधा करो, फिर बेंड करो, सीधा करो, रिलैक्स। अब मैं हैमस्ट्रिंग को यूज कर रहा हूँ थोड़ा सा, करते जाओ मूवमेंट। मैं देखिए आप ये ना इनका पॉप्लिटियल ओवर फायर हो रहा है, ये दिख रहा है आप, इतना ओवर फायर हो रहा है, यहाँ पेन हो रहा है, हाँ पेनफुल है ना? तो इसको रिलीज करने के लिए मैं थोड़ा सा उसको ट्रस्ट दे रहा हूँ, हैमस्ट्रिंग को भी साथ में, क्योंकि वो हैमस्ट्रिंग के ओवर फायर होने की वजह से हो रहा है। इसकी वजह से क्या है, क्वाड्रिसेप्स इनहिबिटेड है और ये ओवर फायर हो रही है मसल्स पीछे से। सीधा लेट जाइए, अब चल के देखिए एक बार कैसा, अच्छा फील कर रही हूँ। कितना पेन कम हुआ अभी? काफी हो गया। मतलब अगर मैं पूछूं, आपने जैसे बोला था कि 50-60% पहले था, तो अभी कितना हो गया? हाँ हो गया 70 के तो लग रहा है मुझे। अच्छा, मतलब 10-15% का और फर्क आ गया। ठीक है, बैठ जाइए। ब्रेवियस वीक है, इसको एक्टिवेट करना है पहले, ठीक है? और साथ में आपका जो इस आउटर साइड ऑफ मसल है, इसको बोलते हैं आईटीवी, ये ओवर फायर हो रहा है, इसको भी रिलीज करना है, ठीक है? तो ये करके फिर उसके बाद में और बेटर लगेगा, ठीक है? ऑल राइट। तो सोते थे पैर ऐसे मुड़ जाते थे ना। जी जी, ओह लाख छोड़ दो बिल्कुल, लंबा सांस लो, सीधा ही नहीं हो रहा है। बेंड करो, बेंड करो, बेंड करो, स्ट्रेट करो, बेंड करो, बेंड करो, बेंड करो, स्ट्रेट करो, ठीक, बेंड करो, हाँ सीधा करो, बस।
पूरा टच होने लग गया ना नीचे। रिलैक्स छोड़ो बिल्कुल। छोड़ो, रिलैक्स छोड़ो। चलो अब खड़े हो और एक बार आप, तो अभी दर्द कितना होगा? 20%? हाँ 20%। ठीक है, तो पहले आप बोल रहे थे कि 50% था फर्स्ट डे के बाद में, अभी ट्रीटमेंट के बाद में कम से कम 80% बेटर होगा। हाँ। ठीक है, तो अभी मैं कुछ एक्सरसाइज बताऊंगा आपको, वो एक्सरसाइज रेगुलर बेस पे करना है।